गाइस मेरे डॉग को केनल कफ की प्रॉब्लम हो गई थी, बहुत टाइम से खांसी हो गई थी, बहुत दवाई की फिर भी ठीक नहीं हो पा रहा था। फिर मैंने ऑनलाइन अजय सर की वीडियो देखी थी, उससे मैंने अजय सर को कॉल करके उनसे बात की। वो बहुत अच्छी तरह से कंसल्ट करते हैं, मेरे डॉग को ट्रीटमेंट बताई थी क्या क्या ट्रीटमेंट करनी है। फिर मैंने अपने डॉग को वो दवाई चालू की। 15 ही दिन में मेरे डॉग जो है वो ठीक हो गया। डॉक्टर अजय सर है जो बहुत अच्छे से कंसल्ट करते हैं। अगर किसी को और भी कोई प्रॉब्लम हो तो आप डॉक्टर अजय सर से बात कर सकते हैं।